सारे जानवर मिटा देना, सब हो जाएगा। आपने क्या फ्रांस के बारे में सुना था? उन्होंने बिल्ली और कुत्ते सड़कों पे से अपने हटाए, एंड आफ्टर फ्यू डेज लेटर दे रियलाइज कि उनका जो था सारे जो वहाँ पे प्लेग फैलना शुरू होगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पे चूहे वगैरह जो डॉग्स और कैट्स पकड़ लेते थे वो सारे सड़कों पे आ गए, वहाँ पे प्लेग फैला। उन्होंने अपनी गलती रियलाइज करी और उनको वापस छोड़ा। तो ये सेम यहाँ नहीं होगा क्या?